हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। अगर आप जानना चाहते हैं वॉल्यूम बटन का राज तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं वॉल्यूम बटन का राज। ये देखिए, मेरे पास सैमसंग का मोबाइल है। इसमें देखिए व्हाट्सएप। अब देखिए, मैं 2 बार वॉल्यूम बटन को प्रेस करूँगा व्हाट्सएप ओपन। फिर फेसबुक, यहाँ पे भी मैं 2 बार वॉल्यूम बटन को प्रेस करूँगा, फेसबुक भी। तो ये मैंने कैसे किया, अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले आपको एक ऐप लोड करना होगा जिसका नाम है ऊप्स ऐप लॉक। मैंने इंस्टॉल करके रखा है, आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप भी इंस्टॉल कर लीजिएगा। उसके बाद आपको मैं अपने स्क्रीन पे जाके दिखाता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद स्लाइड, फिर यहाँ सेटअप पासवर्ड। जैसे कि आप 2 बार, 3 बार, 4 बार, 5 बार भी कर सकते हैं, पर मैं 2 बार करता हूँ। 2 बार मैं वॉल्यूम बटन को प्रेस करूँगा, फिर एंटर अगेन टू कन्फर्म, फिर 2 बार प्रेस हो गया। आंसर में आपको कुछ भी लिख देना। मैंने 3 लिख दिया। क्वेश्चन, फिर सेटअप करना है। अब यहाँ पे फिर आपको 2 बार प्रेस करना है। ओपन हो गया। फिर जैसे कि मैं फेसबुक को, यहाँ पे आपको ऐप लॉक ऑफ है, ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद आपको इनेबल का मांगेगा, आप सेटिंग में चले जाइएगा, इनेबल कर दीजिएगा। फिर फेसबुक ऑन करता हूँ, यहाँ कस्टम, हेलो, यहाँ पे आपको कस्टम चूज कर लेना है। फिर गैलरी में जाने के बाद मैं फेसबुक पे यह फ़ोटो लगाना चाहता हूँ, लग गया। फिर व्हाट्सएप, फिर आपको व्हाट्सएप जिस ऐप को लॉक करना है, ये फ़ोटो मैंने खुद बनाया है, आप भी बना लीजिएगा। ऐप लॉक हो गया। अब देखते हैं ऐप लॉक काम करता है कि नहीं। जैसे मैं व्हाट्सएप को ओपन करता हूँ, काम कर रहा है। प्रेस ओपन, फिर फेसबुक, दो बार प्रेस करूँगा, हो गया ओपन। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इसी तरह की वीडियो और देखने के लिए। वो सब फ़ोटो मैंने खुद बनाया था, आप भी बना लीजिएगा।